अवज़बिल्दातर बसमीम अल्लाम वरम वर्कू नाजरन कराम आज का मौजू है इरफ़ा करीम सरमाया इफ्तार अल्लाह ताली ने इस कायन का निज़ाम का कुछ इस अंदाज़ में तरतीब दे रखा है कि हर आने वाली चीज़ को जल्द जेर से अपना होना है हम इंसानों की ज़िंदगी में जो सबसे ज़्यादा अहम है हम अक्सर देखते हैं कुछ लोग जवानी में इस दार फ़ानी से कूच कर जाते हैं तो कुछ माहो साल का लंबा चक्कर काट कर हुक्मी से इस जहान को अलविदा कहते हैं हमारे इर्द गिर्द बेशुमार ऐसी मसाले मौजूद हैं जिनमें मुख्तलफ मुख्तफ शख्सियात बहुत कम उम्र में इस दार फ़ानी से कूच कर गईं लेकिन उनके कारनामे इंसानियत के लिए खिदमांत उनके नाम को हमेशा ज़िंदा रखती हैं ऐसी ही एक काबिल फ़ख्र शख्सियत पाकिस्तान का सरमायाफा करीम रंधावा भी है इरफा करीम दो फरवरी उन्नीस सौ पचानवे को फैसलाबाद के एक गाँव राम दीवानी में पैदा हुई और चौदह जनवरी दो हज़ार बारह को लाहौर में इस फानी दुनिया से रुखसत हो गई इरफा करीम ने अगरचे बहुत कम उम्र पाई लेकिन वो पाकिस्तान के एक अहम आजाद से नवाजी गई इरफा करीम दुनिया की सबसे कम उम्र माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल थी उसने कई ख्वाबों को शर्मिंदा तदबीर होते देखा लेकिन न जाने अभी कितने ही ख्वाब ऐसे थे जिन्होंने हकीकत की शक्ल इख्तियार करना थी इरफा करीम ने मुख्तसर से वक्त में इतनी मनाजिल तय कर ली थी कि लगता था कि इसके पास वक़्त बहुत कम है इरफ़ा के वालद लेफ्टिनेंट रिटायर्ड अमजद अब्दुल कर करीम हैं इरफा ने तीन साल की उम्र में स्कूल जाना शुरू किया है अल्लाह ताला के खूसी करम की बदौलत वो बचपन और लड़कपन में होनहार और बे तालबा रहीं, जो निसाब और गैर निसाबी सरगर्मियों में जकसा हिस्सा लेती हमेशा नुमाया कामयाबी हासिल करती वो अपने हम उम्र बच्चों में नौतखानी शेर व शायरी बहस वबासा और खेलो कूद में सबसे आगे रहती दो हज़ार चार में इरफा करीम न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि आलमी ख़बरों का मौजू बन गई जब उसने माइक्रोसॉफ्ट के जेर एहतमाम मनकद होने वाले बैनवा मुकाबले में नमाया कामयाबी हासिल करके दुनिया की सबसे कम उम्र माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल का आजाज़ हासिल किया इसी अजाज़ की बदौलत इसका नाम गेंस बुक ऑफ़ वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल किया गया इसकी कामयाबी पर माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स ने उसे अमरीका मदऊ किया माइक्रोसॉफ्ट के हेड ऑफिस का दौरा करवाया बिल गेट्स ने इसे 10 मिनट इरफ़ा से मुलाकात की जो मगरबी मीडिया के लिए हैरत अंगेज़ थी अमेरिका से वापस आने के बाद उसे सदारती तमगा बराए हुसन कारदगी से भी नवाजा गया उसके अलावा सलाम एवार्ड फातमा जनाह गोल्ड मेडल से भी नवाजा गया फैसलाबाद के एक पसमंदा गाँव की यह होनहार बेटी बड़ी तेज़ी से ख्वाबों में हकीकत का रंग भर रही थी लाखों लोगों की नुकाहों का मरकज़ थी जब बाईस दिसंबर दो हज़ार ग्यारह की शब अचानक उसकी तबीयत बिगड़ी उसने अपनी वालदा को बताया कि उसे चक्कर आ रहे हैं वालदा ने उसे कुछ देर आराम करने के लिए कहा क्योंकि अमूमन पढ़ाई या कंप्यूटर स्क्रीन देखने से ऐसा मसला पैदा हो सकता है सुबह तक इरफा करीम की तबीयत में बेहतरी ना आई तो इसे फ़ौज के हस्पताल सी एम एच कम्बाइंड में दाखिल करवा दिया गया इसी दौरान में इरफा को दिल का दौरा पड़ा और बेहोश हो गई बिल गेट्स को ख़बर हुई तो उन्होंने इरफा के वालदे को दुनिया के बेहतरीन हस्पताल में मुफ्त इलाज करवाने की पेशकश की नाजक हालात के पेश नज़र उसे किसी भी जगह मुंतकल करना नामुमकन था इस अरसा के दौरान में पूरी पाकिस्तानी कौम और बरोन मल्क से लाखों लोग उसकी सेहत के लिए दबागू थे मगर खाल के कुछ और ही मंजूर था चौदह जनवरी दो हज़ार बारह को आई टी का जे रोशन सतारा टूट कर बिखर गया इरफा करीम की वफात पर लाहौर के अज़ीम शान आई टी पार्क को इरफा करीम के नाम से मंसूब कर दिया गया इरफा करीम को उसके आबाई गाँव में दफन किया गया आज इरफा करीम हम में मौजूद नहीं लेकिन लाखों तलब वालबात के रोशन मुस्कबिल के लिए एक मिसाल है वो अपने कार नमाया और हौसला बख्श मुस्कुराहटों के साथ हमेशा अपनी याद दिलाती रहेगी इरफा के अधूरे ख्वाबों में हकीकत का रंग भरना पाकिस्तानी तलबा की जिम्मेदारी है अल्लाह ताला इरफा के दर्जात बुलंद फरमाए आमीन